गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग दोस्तों। केविन लोपेज बैक फ्रॉम पर्सनल ट्यूटर। स्टैंडर्ड 11th ज्योग्राफी प्लेलिस्ट आप लोग देख रहे हैं। चैप्टर है चैप्टर 7, दैट इज लैंडफॉर्म्स एंड देयर एवोल्यूशन। टॉपिक जो मैं आपको समझाने वाला हूं दैट इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रनिंग वाटर यूथ। ये प्राइम टॉपिक है। अब रनिंग वाटर जो होता है उसको बहुत सारे अलग अलग वेज में डिफाइन किया जाता है, लेकिन उसका फॉर्मेशन जब होता है, हम रिवरीन्स से जाके जब वाटर सी में पहुंचता है, उसके फ्लो को हम कुछ पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सो फर्स्ट पार्ट इज यूथ। इस फेज में हम देखते हैं कि बहुत ही कम स्ट्रीम्स, अलग अलग स्थानों से डेवलप होती है। ये हिली रीजन्स में होता है। ये स्ट्रीम्स डेवलप होती है, इनके अंदर कोई इंटीग्रेशन नहीं रहता है। हर स्ट्रीम एक इंडिपेंडेंट फ्लो अपनाती है, क्योंकि अगर हम रिवर देखें तो रिवर बेसिकली इंटीग्रेट होकर फैलती है। रिवर का जो फ्लो होता है वो साथ में जो सब रिवर्स होती है वो इंटीग्रेट होकर कहीं ना कहीं मिलती है, लेकिन ये इस फेज में कोई इंटीग्रेशन लेवल नहीं होता। ये स्ट्रीम्स इंडिपेंडेंट होती है, इनका सिर्फ फ्लो डाउनवर्ड्स होता है। किसी भी तरह इन्हें हिली स्लोप से नीचे की तरफ जाना रहता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि जब ये स्ट्रीम्स बहने लगती है तो एक शैलो, मतलब अधिक गहरी नहीं बट एक शैलो वी शेप्ड वैली फॉर्म हो जाती है। पानी लगातार अपना फ्लो बनाता रहता है, एरोजन लेवल जो होता है वो लगातार बनते जाता है। तो आप हिली रीजन्स में जाके देख सकते हैं, जब रिवर्स फॉर्म होने से पहले जब निकलती है तो एक शैलो, बहुत ही ज़्यादा डीप नहीं बट एक शैलो वी शेप वैली सॉर्ट ऑफ रीजन डेवलप होने लगता है फ्रेंड्स। अब इस रीजन को आप ये मत समझिए कि ये 1 मीटर 2 मीटर का एरिया होगा। हो सकता है ये 10 से 15 से 20 मीटर के एरिया तक फैली हो। नाउ ये कोई फ्लड प्लेन्स नहीं डेवलप करती है, क्योंकि यहाँ पे फ्लड प्लेन्स की बात ही नहीं आती है। रिवर का फ्लो इतना स्ट्रांग नहीं होता और इतना वॉल्यूमिनस नहीं होता है कि वो फ्लड प्लेन, मतलब लाइक जब बाढ़ आ जाए तो ऐसे कुछ बहाव के प्लेन्स बना दे, नहीं, वो नहीं रहता है। ये स्ट्रीम्स ब्रॉड होती है। इनका मेजर सेकलकल्शन जो होता है वो मार्शेस, स्वैम्प्स और लेक्स में होता है। मतलब ये स्ट्रीम्स जब मार्शेस, दलदली एरिया है, स्वैम्प्स है, मतलब लाइक बहुत ही कीचड़नुमा एरिया है, उन जगहों पे जाके और लेक्स वगैरह पे पहुंचती, तब ये बहुत ब्रॉडन वे में पहुंचती है और बहुत स्लो फ्लो रहता है इनका। हाँ, इसमें आपको मींडर्स भी मिल जाएंगे। मींडर्स मतलब कुछ फॉर्मेशन होते हैं जो कि कहीं ना कहीं इस वाटर फ्लो में ठहर से जाते हैं। ये सॉलिड ऑब्जेक्ट्स होते हैं और ये अप फॉर्म लैंड फॉर्म्स बना लेते हैं, अपवर्ड लैंड फॉर्म्स भी बनाते हैं, जिससे स्ट्रीम थोड़ी सी छिटक जाती है, उसे अपना रास्ता भी बदलना पड़ता है। और इसमें एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट देखा गया है कि वाटरफॉल्स और रैपिड्स की बहुतायत होती है। झरने और रैपिड्स जिसे हम कह सकते हैं, वाइट वाटर्स जिसे कहते हैं, जो राफ्टिंग वगैरह के लिए लोग जाते हैं। हम हमारे इंडिया में अगर देखें तो हम प्रयागराज में हम ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद में हम हिमाचल के एरियाज़ में ये सारे रैपिड्स एंड वाटरफॉल्स ज़्यादा तौर पे देख सकते हैं। और ये तभी पॉसिबल होता है जब वहाँ का जो बेड होता है, जो स्ट्रीम का जो बेड होता है या रिवर बेड होता है, वहाँ पे हार्ड रॉक है जो कि एरोड नहीं हो पाता है। अब पानी उस हार्ड रॉक के ऊपर से थोड़ा स्पीड में बहने लगता है, वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ गया होता है, लेकिन ये रॉक उसको उतनी स्पेस नहीं देते कि ये स्मूथली मतलब फ्लो करे। तो इस रीजन से वहाँ पे रैपिड्स फॉर्म हो जाते हैं। और कई हिली रीजन्स होते हैं जहाँ पे लैंड फॉर्म्स काफ़ी ऊपर नीचे होते हैं, तो वहाँ वाटरफॉल्स डेवलप होते हैं। तो ये फेज़ है यूथ फेज ऑफ द रनिंग वाटर। नेक्स्ट फेज के बारे में मेरा नेक्स्ट वीडियो देखिए। सो आई होप यू लाइक इट। स्टिल अगर कोई डाउट्स है नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच गाइस, टेक केयर।